कुछ समझो, प्रेटफॉल इफेक्ट। एक डॉक्टर था, दुनिया में कुछ भी हो जाए, दवाई असर करे चाहे नहीं करे, लेकिन वो उसके कस्टमर को सेटिस्फाइड करता ही करता था। बापू डॉक्टर था डॉक्टर साहब। एक खांसी का पेशेंट ऐसा उसका इलाज नहीं कर पाया, ठीक ही नहीं हुई। उसने ब्रह्मास्त्र निकाला और एक दिन उसको दस्त होने की दवाई दे दी। तो उसके असिस्टेंट ने पूछा, अरे सर, खांसी के आदमी को दस्त होने की दवाई, साला ठीक ही नहीं हो रहा था, अब खांस के बताए। कुछ पकड़ में कईयों को बाद में आएगा, जो इससे गुजरा है ओ उसी को आएगा।